ये भुजंग आसन कमर दर्द के साथ साथ आपके फेफड़े के लिए, आपके लंग्स के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आपके फेफड़े, आपके लंग्स, आपके हार्ट को मजबूती प्रदान करता है। जिनको श्वास की बीमारी है, कफ कोल्ड की समस्या है, इम्यूनिटी जिनके कमजोर हैं, वे भस्त्रिका और भस्त्रिका कपालभाति के साथ ये भुजंग आसन ऐसे करें, आराम आराम से या तेजी से। तो भुजंग आसन कितनी बार? 100 बार। तो आप सब भाई बहनों को धीरे धीरे अभ्यास बढ़ा के ऐसे 100 बार करना है। सभी करते रहें, रुकना नहीं है। धीरे धीरे या सामान्य गति, मध्यम गति, तीव्र गति से जो कर पाए ऐसे थोड़े दंड भी लगा लें। जो युवा है, जो जवान है, अपनी भुजाओं को, अपनी जंघाओं को, अपने शरीर के बल को बढ़ाने के लिए ऐसे दंड का अभ्यास कर लें। 1-2 बार से शुरू करके एक ही दिन में 25-50 बार ना करें। 1-2 बार से शुरू करके भुजंगासन, सलभासन, तो बाकी तो ऐसे भुजंगासन आपको करना ही है। जितना आप कर पाए उतना करें, योग की मात्रा बढ़ाएं। लोग कहते हैं कि स्वामी जी बीमारी ठीक नहीं हो रही है, योग भी कर लिया, आयुर्वेद की औषधि भी खा ली, तो भी बीमारी ठीक नहीं हो रही है। बीमारी ठीक नहीं हो रही है मतलब आपके विधि में कहीं ना कहीं गड़बड़ी है। आप योग ठीक से नहीं कर पाए, आपने योग ठीक से नहीं किया। आपने योग को जितनी देर आसन प्राणायाम करना चाहिए था उतनी देर नहीं किए। करते रहे भुजंग आसन, आपको ऐसे लेटना नहीं है, धीरे धीरे करा रहे हैं ऐसे। आपने आयुर्वेद की औषधि योग की मात्रा में कहीं ना कहीं छेड़छाड़ी की है। करना है आपको आधा से 1 घंटा कपालभाति, 1 घंटा अनुलोम विलोम, और आपने किया 5 मिनट और बीमारी है आपको बहुत बड़ी, तो लाभ कैसे मिलेगा? ऊंट के मुंह में जीरा। तो जैसे रोग वैसे योग की मात्रा बढ़ा दे। भुजंग आसन ऐसे आराम आराम से तेजी से आप ऐसे थक जाए तो रिलैक्स हो जाए।